ब्रजेश जी, आपके लिए एक शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। बड़े प्यार से लिखे हैं शायरी को जी। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। ब्रजेश जी, कुछ पल की खुशी के आपके साथ में थी, कि कुछ पल की खुशी आपके साथ में थी, ऐसी कोई लकीर हमारे हाथ में थी, हाथ में होती। दूर रहकर भी आपको याद करते हैं हम, कि दूर रहकर भी आपको याद करते हैं हम, शायद कोई बहुत प्यारी सी बात हमारी मुलाकात में थी। आई लव यू ब्रजेश जी।